से सर्दी खांसी कोई साथ में इलाज दीदी सर्दी खांसी में अस्पताल जाने की जरूरत नहीं। तो बच्चा के सर्दी खांसी है तो कैसे ठीक होगी? चलो दीदी घरेलू उपचार कर दो, पैसा खर्चा नहीं हुआ और गुड़िया ठीक भी हो जाएगी। चल दीदी गुड़िया देख लेगी। हाँ बहनी चाची थोड़ा सा पकड़े ही गुड़िया ला चल दीदी देख गुड़िया बहुत मैं तेरे में आ दीदी आ जा खाना खवाए दीदी। हाँ दीदी थोड़ा कम खवा गुड़िया ला गरम खाना खवाते रहिए दीदी। खाना ला कौन मत कर दी तो तबियत खराब रहती तो इतना में खाना नहीं खवाना का दीदी। सुमित्रा गुड़िया के खाना ला बंद मत कर दे, गुड़िया है कमजोर पड़ जाएगी। अच्छा खाना दे देना दीदी तो बीमारी है जल्दी ठीक होती। अच्छा गुड़िया को सांस के गिनती कर लेना और पतली ला तब देख लेना दीदी तो ठीक हो। मेरी नाम गुड़िया सांस के गति है ठीक है दीदी। 1 मिनट में 35 बार लेवा थी रखनी है घाटक नहीं दीदी ठीक है। साधारण सर्दी खांसी है दीदी, घबरा की बात नहीं। ले जा ले जा मैं घरेलू उपचार बतावत हूँ दीदी जो गुड़िया है ठीक हो गई। ठीक गुड़िया है तुलसी अदरक के चाय पिला सकता दीदी। हाँ दीदी पिला सकता अदरक के रस और शहद में मिला के चटा सकते उसका दीदी। हाँ दीदी चटा सकते अदरक के रस में निकाले पर बता। हाँ दीदी अरे धूप भी आ गई चल अंदर में। हाँ बराबर नहीं दीदी मैं अदरक रखने कैसे ना रस ले निकाला कपड़ा मार डाला रस ले निकाल मनाएगा कपड़ा मार रखा खबरा से निकल गया दीदी। अब महीना सारा यहाँ होगी। दीदी ये चटाबू तो बहुत सरल है दीदी बनाए। हाँ तो मित्रा गुड़िया ला 3-4 बार चटा रही। गुड़िया में गरम पानी और गरम खाना दे दो दीदी। गरम पानी का तो स्नान हो गई मुँह काट ज्यादा गरम नहीं दीदी थोड़ा पिला दो गुड़िया ला। ठीक है दीदी मैं इसमें चलूँ और कुछ उपाय कर। हाँ दीदी सुमित्रा दीदी गुड़िया ला ठंड से बचा के रख दे। अच्छा तो कैसे रखूं बता। किसी दिन मैंने दीदी गुड़िया ला 2-3 कपड़ा पहना देकर गरम रहेगी। ठीक है दीदी मैं कहा था इसलिए उसने तो
अच्छा करे दीदी सुमित्रा जैन तैना मोला बना ली। हाँ दीदी, मैं गुड़िया ला जांच करके देखे हाँ दीदी, निमोनिया नहीं है, साधारण सर्दी खांसी हवा दीदी। हाँ दीदी, गुड़िया ला जब भी सर्दी खांसी होगी दीदी तो मोला जरूर बुला देगी। हाँ दीदी, ठीक है दीदी, अब मैं हजावत हाँ और जब उपाय बताए हम ना तो लतन करत रहिए, मैं गुड़िया ला देखे बार आऊ वहाँ। हाँ